Essence of Life by a solo show by artist Tanisha Bakshi. Recently, the show was inaugurated by Srimati Manika Gandhi, member of Lok Sabha at the Bikaner House, Pandwa Road. The show will be on till the 23rd November 2022, 11 a.m. to 8 p.m. daily. Many other senior artists and dignitaries were seen at the inauguration. To name a few were Sunil Tandon, Jatin Das, Advaita Gadanayak, Vijendra Sharma, Sridhar Iyer, Uma Nair, Georgina Maddox and Jungwa Katrina from Embassy of Korea, Kadir Shah from Embassy of Afghanistan. The lamp lighting was done by the chief guest Srimati Manika Gandhi, who at the inauguration said, "I am delighted to be here and I am sure Tanisha's talent in art will go far. Whatever she does, I am sure it will be good for the planet." The show is curated by Georgina Maddox and the exhibition is showcasing the artist's entire body of 25 works consisting of various medium oil paintings, charcoal works, ready-made material and installations. The exhibition presents a series of exclusive artworks that are easy to connect with and pushes one towards happiness. And she's my muse, at Raja, I would say. I trained on her. Like, okay. Yes. So, unka maine ek pura jo unka setup maine ghar banaya hai. Wo char paayi hai jaise wo rehte hain. Pura unka ek paintings bhi sari unhi se inspired hai. This painting I have shown my father. I painted on the shawl itself. It was just to bring out the emotions. I love to make one such work. The work is excellent. The draftsmanship is truly, truly good, especially for one who is self-taught. And it's clear that she feels emotionally attached to every painting that she has done. But it's really exceptionally good work. Ma'am, I also wanted to understand, like, Abhi Apoor, like, it's important, like, young talent and all. So, how important it is to understand ki humara passion kya hai, humari calling kya hai. Ye Bhagwan ki den hai. Kuch log bahut lucky hote hain, wo paide ho jate hain, to unko malum hai ki keval gana hai, ya keval gana, you know, nachna hai. Aur kuch log hote hain jo chalte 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 achanak se भगवान की देन आती है और फिर उनको पता चलता है अपना रास्ता दिख जाता है. तो ये जो आर्ट है, ये पेंटिंग्स जो हैं, ये बहुत ही अच्छे हैं. इनकी जो ड्राफ्ट्समैनशिप है वो बहुत ही अच्छा है. आज के देश में जो नए आर्टिस्ट हैं वो ड्राफ्ट्समैनशिप बिल्कुल भूल जाते हैं. तो वो एब्स्ट्रैक्ट आर्ट करते करते ना उसमें कोई टैलेंट होता है, ना उसमें वो कोशिश करते हैं सीखना. तो किसी को देखना जिन्होंने कोशिश की है हर चीज़ को सीखने के लिए, दैट्स वेरी गुड. हाउ कैन द फीलिंग ऑफ आर्टिस्ट कैन बी अंडरस्टैंड बाय अ कॉमन पीपल. देखो तो ही खुशी आती. मेरा नाम तनिषा बख्शी है. आई एम एन आर्टिस्ट फ्रॉम गुड़गांव और यहाँ पे मेरी फर्स्ट सोलो एग्जीबिशन हो रही है बीकानेर हाउस में. एंड मेरा प्रिविलेज है दैट आई एम एबल टू डू इट हियर. कैसे लग रहा है मैम, पहला एग्जीबिशन आपकी लाइफ का लगा है उतने बड़े हाउस में अंदर, क्या क्या आपने यहाँ पर डिस्प्ले किया है? ये मेरी लाइफ का फर्स्ट सोलो एग्जीबिशन है. ग्रुप एग्जीबिशन्स तो मैं लास्ट 9 ईयर से कर रही हूँ और इस एग्जीबिशन में मैंने अपनी पूरी जो आर्ट की जर्नी है उसका पूरा ही काम यहाँ पे डिस्प्ले किया है. कितने लोगों का सपोर्ट रहा मैम इस जर्नी के पीछे? सबसे बड़ा सपोर्ट तो मेरी फैमिली का रहा है जिनकी वजह से मैं कहूँगी मैं यहाँ तक हूँ. और दूसरा मेरा एक NGO है अनसागर फाउंडेशन, जिनके बच्चों को लेके मैं पेंटिंग्स करती हूँ और उनके लिए ही काम करती हूँ. तो मेरे को लगता है उनकी ब्लेसिंग्स मुझे यहाँ तक लेकर. अनसागर फाउंडेशन के अंदर क्या क्या करती है और कब से NGO चल रहा है? ये मेरा NGO 9 ईयर्स हो गए हैं. हम लोग 1500 बच्चों को मंडे टू फ्राइडे फूड डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं और उनके लिए स्टेशनरी डिस्ट्रीब्यूशन. मतलब मेरा मेन ये एम है कि मैं अपने थ्रू इन बच्चों के लिए जो हो सके वो कर पाऊँ. जो चीफ गेस्ट थी हमारी वो मेनिका गांधी जी थी और काफ़ी सारे और गेस्ट थे हमारे, जो अद्वैते गणनायक जी NGMA के और जो उनकी डायरेक्टर है NGMA की, बहुत सारे लोगों ने आके यहाँ हमको ब्लेसिंग्स दी है और मेरे लिए ये बहुत बड़ी बात. जैसे मेनिका मैम ने भी बताया स्टेज पे कि उनका आपसे बहुत पहले का रिलेशन है, तो किस तरह की जर्नी रही उनके साथ? एक्चुअली मेरा एक NGO है जैसे मैंने आपको बताया अनसागर का, एंड मेनिका जी भी है जो स्ट्रे एनिमल्स एंड जो एनिमल सोसाइटी के लिए बहुत काम करती है. तो मैंने समा उन्होंने हमारे को बोला, बात अच्छी चलती रहती है हमारी कि हम किस तरह से इन लोगों के लिए और अच्छी चीज़ें कर सकते हैं. एंड मैं ऐसे लोगों का मतलब साथ, मेनिका जी इतनी स्ट्रांग लेडी और इतना कर रही है आजकल के टाइम पे
जो एनिमल्स हैं जिनको लोग पूछते नहीं हैं बट उनके लिए उन्होंने इतना कुछ सोचा है. मैं चाहूँगी मैं अपनी तरफ से जो सपोर्ट उनको हो सके मैं करूँगी. पेंटिंग्स में किस तरह के आपने यहाँ पर डिस्प्ले किए हुए और कितने लोगों की फुटफॉल रही पहले एग्जीबिशन में आपकी? जी पेंटिंग्स में मैंने 30 आर्ट वर्क्स डिस्प्ले करे हैं अपने यहाँ पे. एंड फुटफॉल की बात करूँ तो सबसे ज़्यादा तो मेरे को इतने लोगों ने यहाँ पे आके सपोर्ट करा है, बी एट जो हमारे गेस्ट हैं, जो चीफ गेस्ट हैं, जो मेरे पूरे आर्ट कम्युनिटी के जो लोग हैं, मीडिया, पीआर, सबसे इतना सपोर्ट मिला है जिसके लिए मैं बहुत ग्रेट. तनिषा ने अच्छा काम किया. चलो छोटी सी गुड़िया है मेरे पास, 5-6 साल से आ रहे हैं और नेशनल गैलरी ऑफ मॉडर्न आर्ट, तो वहाँ पर मैंने सोचा कि छोटा मोटा कुछ बना होगा लेकिन बहुत सुंदर काम किया. हर मीडियम में काम किया, चारकोल में काम किया, ऑयल में काम किया है, कभी साड़ी का ऊपर काम कर रहे हैं, कभी टेक्सटाइल का ऊपर काम कर रहे हैं, कभी रियलिस्टिक. उसका मॉडल भी मेरे को अच्छा लगा, उससे मिल रहा था मॉडल, तो एक रियलिस्टिक काम को लेके काफ़ी अच्छा किया और उसका स्वभाव भी बहुत अच्छा है. एक सोच कि सेल्फ टॉट आर्टिस्ट है और कोशिश करती है कि अपना प्रेजेंस अच्छी तरह से कैसे होगा, क्योंकि आर्ट फील्ड बहुत वास्ट होता है, इसमें काम बहुत मेहनत करना पड़ता है.